कि आपने ज़िंदगी में बहुत बड़े बड़े रिस्क लिए होंगे, तो क्या कभी डर नहीं लगा? जब आप रिस्क लेते हो तो आपको उसका अंदाज़ा मालूम होना चाहिए। आज हमने कहीं कहीं जगह पे रिस्क लिए, मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि सब में हम सफल हुए, कहीं कहीं जगह पे फेलियर भी हुए। तो रिस्क लेने के बाद में आपकी इतनी ताकत होनी चाहिए कि मैं ये नैया पार कर लूँगा, और उसके लिए आपको